एरोप्लेन की ऐसी बातें जो किसी ने आपको नहीं बताई होंगी, पर मैं बताऊंगा। सबसे पहले प्लेन क्रैश होने के चांस लगभग 0.01% होते हैं, और अगर तुम्हारी किस्मत कुछ ज्यादा ही अच्छी है और प्लेन क्रैश हो भी जाए तो प्लेन में हमेशा सबसे लास्ट वाली सीट पर बैठना, क्योंकि जब प्लेन क्रैश होता है तो ज्यादातर पीछे वाले लोग ही बचते हैं। नेक्स्ट, अगर तुम प्लेन में हो तो कोशिश करो पानी पीते रहो, क्योंकि प्लेन के अंदर का ह्यूमिडिटी लेवल 10% होता है, जिससे आपको डिहाइड्रेशन हो सकता है। नेक्स्ट, एरोप्लेन में चाय और कॉफी सेम उसी पानी से बनाई जाती है जो टॉयलेट में यूज किया जाता है, और उस टैंक से आता है जो शायद कभी साफ नहीं हुआ हो। क्या आपको ये सब पहले से पता था? कमेंट्स में जरूर बताएं।